शिवसेनेनं किंबोना महाविकास आघाडीनं देशाच्या प्रधानमंत्र्यांना रस्त्यावर आणलेलं आहे गली गली सडक सडक देश को प्रधानमंत्री को वाले घुमा घुमारे हारने की से मुंबईतल्या सहा जागांवर आम्ही लढतो महाविकास आघाडी आणि त्यातल्या सहाच्या सहा जागा जिंकण्याचा आमचा निश्चय आहे इरादा आहे पक्का येतो मोदींना मुंबईत ठाण मांडून बसावं लागतं महाराष्ट्रात आज नाशिक नाशिक वरून कल्याण कल्याणवरून इथे रस्त्यावर फिरणार तुमच्यावरती ही दारोदार भटकण्याची रस्त्यावर फिरण्याची वेळ का आली हे जरा लोकांना कळू द्या प्रधानमंत्री रोड शो करतो देशभरात दुसरं काय काम नाही प्रधानमंत्र्यांना मणिपूरला कधी गेले नाहीत कश्मीरी पंडितांचे जे रस्त्यावर बसले जम्मूचे त्यांचे अश्रू घुसायला कधी गेले नाहीत आताही घाटकोभरला अठरा लोकांचे मृतदेह सापडले बरं का त्यांच्याविषयी त्यांच्या मनात संवेदना नाही आज जाऊन कदाचित तिथे नाटक करतील ते नेहमीप्रमाणे अश्रू ढाळतील तिथे जिथे मुंबईत मोदी जातील किंवा महाराष्ट्रात मोदी जातील तिथे तिथे भाजपचा पराभव नक्की आहे हे मी अत्यंत जबाबदारीनं सांगतो अठारह लोगों की डेथ हो गई है तो भावेश भीड़ को पकड़ने के लिए मोदी आ रहे हैं क्या तो पकड़िए ना अठारह लोगों की डेथ हो गई है ये सबसे गंभीर बात है और मोदी जी वहां जाकर रोड शो कर रहे हैं मोदी जी उसी एरिया में जाकर रोड शो प्रधानमंत्री को संवेदना देखिये यहां चुनाव है हम देख लेंगे लेकिन प्रधानमंत्री जी को संवेदना होनी चाहिए अब न्यू मुंबई में अमित शाह थे श्री सेवकों का मृत्यु हो गया ना वहां भी कहाँ वहाँ वहां मृत्यु हो रहा है वो लोग खाना खा रहे हैं बाजू में शिखंडपुरी अमरसपुरी यहाँ अठारह लोगों की डेथ की खबर है मोदी जी आकर वहां रोड शो करेंगे चुनाव ये चुनाव माफिया है ये सब लोग चुनाव माफिया बस चुनाव लड़ना है और किसी भी हालत में चुनाव को आगे निकल कर जीतना है आज मोदी जी नासिक में भी है मुझे लगता है कल्याण में भी है तो यहाँ रोड शो करेंगे प्रधानमंत्री पद की जिम्मेदारी और काम कब करें दिल्ली में कब बैठते हैं पूरे दिन तो रोड पर घूम रहे हैं चुनाव के लिए प्रधानमंत्री का काम नहीं है प्रधानमंत्री पहले भी आए हैं चुनाव प्रचार के लिए लेकिन पूरे पूरे दिन आठ आठ दिन रोड पर सड़क पर ये तो पहले प्रधानमंत्री है लेकिन ये हारने का डर है खास करके मुंबई और महाराष्ट्र में जहाँ जहाँ मोदी जी जाएंगे वहाँ वहाँ शिवसेना महाविकास आघाड़ी जीतेगी ये लोगों ने तय किया है आप यहाँ आज है यहाँ बीजेपी हार रही अब एक ने चार रोड शो कर लो आप कहीं भी जाइए जहां मोदी जी जाएंगे वहां हम जीतेंगे ये नया सूत्र है ये नया मंत्र है महाराष्ट्र राज्य आमचे महापालिका उद्धव ठाकरे का होडिंग मध्य पड़ने छगन भुजब ने पाठरखण्ड के लिए बरोबर है भारतीय जनता पक्ष विशेषतः मुलुंडचा नागडा पोपटलाल बरं बर का आणि त्याचे सगळे लोक वादळानं होर्डिंग पडले ते बेकायदेशीर होते त्यांच्यावर कारवाई व्हायला पाहिजे त्याच्यावर कारवाई व्हायला पाहिजे अठरा लोकांचा मृत्यू झालाय मुंबई महानगरपालिकेत भारतीय जनता पक्षाची सत्ता या क्षण हे भाई आप सुन लिजे आपका सवाल आहे मुंबई महानगरपालिका में आप शिवसेना नाही है सत्ता बीजेपी की है एडमिनिस्ट्रेटर बीजेपी का है तीन साल से जो हुआ है उसके लिए जिम्मेदार बीजेपी है किसी पार्टी का नाम नहीं लेना चाहिए यहाँ का पालक मंत्री बीजेपी का है आपकी सरकार क्या कर रही है आपका प्रशासन क्या कर रहा है तो सबसे पहले यहाँ के जो पालक मंत्री है और मुंबई महानगर पालिका का जो प्रशासक है उनके ऊपर कार्रवाई करें कौन किसी के साथ फोटो है क्या है मोदी के साथ दस घुटों के फोटो है हाँ? है ना सब गुंडे और भ्रष्टाचार आपके साथ पार्टी में लिया है तो मनी लॉन्ड्रिंग का केस चलाइए मोदी के ऊपर चलाए चलाएंगे आप प्रफुल्ल पटेल का फोटो कल आया है मोदी जी के साथ प्रफुल्ल पटेल के ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग का केस चल रहा है तो मोदी जी भी गुनागार हो गए क्या हो गए तो बत, बताइए मुझे ये का सवाल है उसका फोटो उसका ये मुलुन का नंगा पोपटलाल बोलेगा और आप, आप हमको सवाल पूछेंगे आपको भी समझना चाहिए पत्रकार लोग है मोदी तो छगन जी ने जो कहा है वो सही है हम उनके आभारी है वो भी मुंबई के मेयर रहे हैं कॉर्पोरेटर रही है उनको मुंबई महानगर पालिका किस तरह से चलती है और कौन चलाते हैं ये सबको मालूम है जो हुआ है हादसा उसके लिए भारतीय जनता पार्टी उनके आज के एडमिनिस्ट्रेटर जो मुंबई महानगर पालिका चलाते वो और मुंबई के गार्डियन मिनिस्टर जो आज मुंबई के पालक मंत्री है ये जिम्मेदार है और उनके ऊपर क्या कार्रवाई पांच लाख दे दिया, अब क्या पैसे से जान खरीद लेते हो क्या पांच लाख दिया दो लोग दिया और मोदी जी चले आए रोड शो करने के लिए यहाँ का कहना है कि 400 पार का मैंडेट जरूरी है काशी मथुरा के लिए में कितना आता है वो देख लेना इस बार आसाम में बीजेपी की कितनी सीटें कम हो रही है उस बारे में वहां के मुख्यमंत्री जीने मथुरा की बात छोड दीजिए मथुरा में मे हे सर्वांचा रोड शो मोदी गेले तरी मोदी हे मगरीचे असू ढालणारे गृहस्थ आहेत नौटंकी करणारे गृहस्थ आहेत बोला पंतप्रधान मोदी येत आहे तर रोड शो करण्याची गरज शिवसेनेनं किंबोना महाविकास आघाडीनं देशाच्या प्रधानमंत्र्यांना रस्त्यावर आणलेलं आहे गली गली सडक सडक देश को प्रधानमंत्री को बीजेपी वाले घुमार रहे हारने की से मुंबईतल्या सहा जागांवर आम्ही लढतो महाविकास आघाडी आणि त्यातल्या सहाच्या सहा जागा जिंकण्याचा आमचा निश्चय आहे इरादा आहे पक्का येतो मोदींना मुंबईत ठाण मांडून बसावं लागतं महाराष्ट्रात आज नाशिक नाशिकवरून कल्याण कल्याणवरून इथे रस्त्यावर फिरणार तुमच्यावरती ही दारोदार भटकण्याची रस्त्यावर फिरण्याची वेळ का आली हे जरा लोकांना कळू द्या प्रधानमंत्री रोड शो करतो देशभरात दुसरं काय काम नाही प्रधानमंत्र्यांना मणिपूरला कधी गेले नाही कश्मीरी पंडितांचे रस्त्यावर बसले जम्मूच्या त्यांच्या अश्रू पुसायला कधी गेले नाहीत आताही घाटकोभरला अठरा लोकांचे मृतदेह सापडले खरं का त्यांच्याविषयी त्यांच्या मनात संवेदना नाही आज जाऊन कदाचित तिथे नाटक करतील ते नेहमीप्रमाणे अश्रू ढालतील तिथे जिथे मुंबईत मोदी जातील किंवा महाराष्ट्रात मोदी जातील तिथे तिथे भाजपचा पराभव नक्की आहे हे मी अत्यंत जबाबदारीनं सांगतो